सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम शिवा है, ठीक है। तो सबसे पहले सेट्स ऑफ ड्रीम की पूरी टीम, यानी हमारे फैजल भाई, मनीषा और अंकित बिहारी और खुद मैं और भाई, इन लोगों के लिए ज़ोरदार ताली बजाएंगे। पहले खड़े होके बजाएंगे, ठीक है। नहीं, खड़े होना पड़ेगा, खड़े होना पड़ेगा, ठीक है। अभी बैठ जाएंगे, ओके, ठीक है। बैठे बैठे बोर हो जाते ना, थोड़ा हिलना डुलना चाहिए, ओके। क्योंकि यार जैसे गुरु हमको शिक्षा देता है और हम शायरों को एक जो प्लेटफॉर्म देते हैं, ऐसे लोगों के लिए तो हमारे गुरु ही हैं ना ये, तो इनके लिए तालियां बनती है ना। एक बार और बजाएंगे ताली, ओके। तो कुछ मैं लिख कर लाया हूँ आप लोगों के बीच में है, पहले टू लाइनर्स हैं, ठीक है। ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, मार पड़ेगी, ओके। तो ऐसा है कि वो रूप की रानी हुई, ठीक है, वो रूप की रानी हुई, मैं अंधेरों का सहरयार था। वो रूप की रानी हुई, मैं अंधेरों का सहरयार था। वो जख्मों सी नासूर, मैं मरहम सा आराम था। वो जख्मों सी नासूर, मैं मरहम सा आराम था। वो सफ़र में मंजिलों की चाहत हुई, वो सफ़र में मंजिलों की चाहत हुई, मैं अनजान रास्तों सा वीरान था। वो रिवायतों से बंधी हुई थी, वो रिवायतों से बंधी हुई थी, मैं हालातों सा मजबूर था। वो दुआओं सी कबूल हुई, मैं ख्वाहिशों सा नागवार था। वो सवालों सी मशहूर हुई, वो सवालों से मशहूर हुई, मैं जवाबों सा बदनाम था। वो विरहा में राधा हुई, वो विरहा से राधा हुई, मैं व्याकुल सा कान्हा था। वो त्याग से गौरी हुई, मैं मस्त मलंग शिव था, ठीक है। तो अब अगला शेर यह है कि क्या हुआ जो वो मुझे मिला नहीं, क्या हुआ जो वो मुझे मिला नहीं, बदन ही सिर्फ एक रास्ता नहीं, मैं दस्तकों पे दस्तके देता गया पर वो दर कभी खुला नहीं। मैं दस्तकों पे दस्तके देता गया पर वो दर कभी खुला नहीं। ये पहला इश्क है तुम्हारा, जरा सोच समझ लो, ये पहला इश्क है तुम्हारा, जरा सोच समझ लो, मेरे लिए ये रास्ता नया नहीं। अगर मोहब्बत की राहों में निकले हो तो सुन लो, अगर मोहब्बत की राहों में निकले हो तो सुन लो, यहाँ कोई बर्बाद होने से बचा नहीं। एक शेर और है कि अभी मैंने एक कल छत पे, परसों छत पे लेटा हुआ था तो काफ़ी बादल आ और जा रहे थे, तो मैं देख रहा था उनको ऊपर, तो उसी समय ये ख्याल आया तो ये शेर लिखा कि आज रात की आँख भी बोझल सी है, आज रात की आँख भी बोझल सी है, ये बहती सर्द हवाएं बेपरवाह सी है, ये आवारा बादलों की आवाजाही से दिल कुछ यूँ बेचैन हो बैठा है, ये बादलों की आवाजाही से दिल कुछ यूँ बेचैन हो बैठा है, मानो बंजर जमी पे बारिश की कुछ गुंजाइश सी है। तो अभी एक गजल है, हाँ, तो एक गजल है, वो दर्द में राहत किस काम की, वो दर्द में राहत किस काम की, जहां तेरी गोद का तकिया ना मिले। वो दर्द में राहत किस काम की, जहां तेरी गोद का तकिया ना मिले, वो जख्म भी नासूर है जिसे तेरे हाथ से मरहम ना मिले। तू दिन का सुकून रातों की नींद सब लिए दूर बैठी है, तू दिन का सुकून रातों की नींद सब लिए दूर बैठी है, अगर तू पास आ जाए तो कोई बात बने। वो सर्द मौसम की ठंडी हवाएं किस काम की, वो सर्द मौसम की ठंडी हवाएं किस काम की, जहाँ तेरी बाहों की गर्माहट ना मिल सके, तेरे बगैर दिन में मायूसी ही हाथ लगती है, कि तेरे बगैर दिन में मायूसी सी हाथ लगती है, अगर तू सीने से लगा जाए तो कोई बात बने। वो मेरी लाख कोशिशों के बाद भी कुछ दूर जा रहा है, वो मेरी लाख कोशिशों के बाद भी कुछ मुझसे दूर जा रहा है, ऐसा देख मेरा दिल घबरा रहा है।
ओके वो मेरी लाख कोशिशों के बाद भी दूर जा रहा है, ऐसा वक्त देख मेरा दिल घबरा रहा है। अब तेरे आने की चाहत में ये दिल बेचैन हो बैठा है, अब इसे चैन मिल जाए तो कोई बात बने। ये सावन की बारिश किस काम की जिसमें मुझे तेरे बगैर भीगना पड़े, ये सावन की बारिश किस काम की जिसमें मुझे तेरे बगैर भीगना नहीं। ऐसा नहीं है कि फासलों से नफरत करता हूँ मैं, ऐसा नहीं है कि फासलों से नफरत करता हूँ मैं, मगर तू इन फासलों को मिटाए तो कोई बात बने। मैं उन महफिलों का हिस्सा आखिर क्यों बनूं, मैं उन महफिलों का हिस्सा आखिर क्यों बनूं जहां मुझे तेरे बगैर जाना पड़े। मैं उन महफिलों का हिस्सा आखिर क्यों बनूं जहां मुझे तेरे बगैर जाना पड़े। इससे बेहतर है कि खुद को तुझ में कैद रखूं, इससे बेहतर है कि मैं खुद को तुझ में कैद रखूं बजाय इसके कि कोई दूसरा चेहरा ना देखना पड़े। तेरे बिन मैं खुद को अधूरा सा महसूस करता हूँ, तेरे बिन मैं खुद को अधूरा सा महसूस करता हूँ, तू अगर मुझ में घुल जाए तो कोई बात बने। और एक जो ये लाइन मैंने लिखी है वो मैगी, जिसको मैगी पसंद है ना, उसके लिए है ये, कि वो तेरी पसंदीदा मसाले वाली मैगी मैं आखिर क्यों बनाऊँ, वो तेरी पसंदीदा मसाले वाली मैगी आखिर मैं क्यों बनाऊँ जब तेरे बगैर अकेले बैठ खानी पड़े। नमक कम तीखा ज़्यादा नुक्स निकालने वाली, तू अगर हम सफ़र हो जाए तो कोई बात बने। तो एक गज़ल और है कि इसका टाइटल है, शीर्षक है कि एक लड़की है जो खुद को मुझ पे निसार करती है, एक लड़की है जो खुद को मुझ पे निसार करती है। कैसा है कि लाइनें, कि बहानों से परहेज कोशिशों से प्यार करती है, बहानों से परहेज कोशिशों से प्यार करती है, एक लड़की है जो खुद को मुझ पे निसार करती है। गमों की धूप हो मुझ पे तो जुल्फों से छाव करती है, गमों की धूप हो मुझ पे तो जुल्फों से छाव करती है, बयां खुद को नहीं करती तकलीफें सारी सहती है। एक लड़की है जो खुद को मुझ पे निसार करती है। जुस्तजू उसकी कि पास रहूं उसके, जुस्तजू उसकी के पास रहूं उसके, इत्मीनानन वो मेरा इंतज़ार करती है। वो कहती है मुझसे कि मैं आधी हूँ तुम बिन, वो कहती है मुझसे कि मैं आधी हूँ तुम बिन, रिश्ते की डोर को दिन दिन कसती है, एक लड़की है जो खुद को मुझ पे निसार करती है। अगर आ जाए गुस्से में तो नैनों से वार करती है, अगर आ जाए गुस्से में तो नैनों से वार करती है, बयां इस कदर से वो अपना प्यार बेसुमार करती है, एक लड़की है जो खुद को मुझ पे निसार करती है। लाखों बंदिशों में रह के मेरे स्वास्थ्य का ध्यान रखती है। अब अगली लाइन जो होता है ना कि मेरे बाबू ने खाना खाया या कुछ ऐसा है ना, तो उसके ऊपर कुछ ऐसा लिखा है कि थाना तो उसके ऊपर है कि लाखों बंदिशों में रहकर वो मेरे स्वास्थ्य का ध्यान रखती है, मेरे बाबू ने खाना खाया, ये सवाल बार बार करती है, एक लड़की है जो खुद को मुझ पर निसार करती है। कभी जो हो जाऊँ उदास लतीफ़े हज़ार कहती है, कभी जो हो जाऊँ उदास लतीफ़े हज़ार करती है, मैं कितना ज़रूरी हूँ उसके लिए, माथे को चूम कर बलाए कई बार लेती है, एक लड़की है जो खुद को मुझ पर निसार करती है। आखिरी दो लाइन है कि गमों की धूप हो तो मुझ पर जुल्फों से छाव करती है, बया खुद को नहीं करती तकलीफ़ें सारी सहती है, एक लड़की है जो खुद को मुझ पर निसार करती है। अब दो लाइनर्स हैं, दो लाइनर्स हैं कि अगर वो साथ देती तो मंजिल पा ही लेते, अगर वो साथ देती तो मंजिल पा ही लेते, मगर हुस्न पर गुरूर वो कुछ ज़्यादा कर बैठा। अब शायरों की महफिल है तो शायरों के लिए भी एक शेर है कि शायरों की महफिल में मुकम्मल हर चीज़ मिलती है, शायरों की महफिल में मुकम्मल हर चीज़ मिलती है, बसरते बात जब वफा की हो तो महफिल वीरान रहती है। हुस्न की गलियों में जाके इश्क को तलाश मत कर, हुस्न की गलियों में जाके इश्क को तलाश मत कर, इश्क वो इबादत है जो दिलों में घर करती है। अब शाम जवान हो रही थी कि उन्होंने हिजाब हटा के माहौल में अफरा तफरी मचा दी। इश्क बेताब था ना चाहकर भी गलतियां होती गई, इश्क बेताब था ना चाहकर भी गलतियां होती गई, कि हुस्न ने समझदारी को इस कदर अपना गुलाम कर रखा था। ओके, थैंक यू सो मच।